गर्लफ्रेंड लेने के असुविधा के लिए खेद है, आप जिस ट्रेन से अपनी गर्लफ्रेंड से मिलने जा रहे हैं वो ट्रेन 2 किलोमीटर पीछे पंचर हो गई है और उसको सुधारने के लिए 4 दिन का समय लगने वाला है। अतः आप बस से जाने का कष्ट करें, लेकिन अगर आप बस से जाते हैं तो आपने जितनी भी अपनी गर्लफ्रेंड के लिए सेविंग किए हैं वो सारी सेविंग बस में लग जाएंगी और लास्ट पर आपकी गर्लफ्रेंड बोलेगी, बाबू तुम तो भिखारी हो, ब्रेकअप। धन्यवाद।